गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज दिन की शुरुआत होती है सुबह 8 बजे। सुबह 8 बजे उठ के हम ब्रश करने के लिए बाहर गए। ब्रश करके चाय नाश्ता करके हम चले गए घर जाके देखा बंदर ने अपना घर उनके कब्जे में ले लिया, तो हमने उन्हें भगाया। फिर मम्मी के साथ बैंक जा रहे थे तो हमने थोड़ा सा स्टाइल मार के घर से निकला, क्योंकि उनके साथ जा रहे हैं, उनके साथ का कोई स्टाफ मिलेगा तो परिचय भी देना होता है ना। सच बात यह है कि स्टाइल मारकर भी हम बुरे ही दिख रहे हैं, क्योंकि हमारी शक्ल गंदी है ना। बैंक की काम खत्म करके जल्दी जल्दी चले आए घर आके तैयार होके हम चले गए मस्जिद जुमा पढ़ने के लिए। शाम को अचानक बारिश आ रहा था तो हम भाग के चले गए गाय को लाने के लिए। जंगल की बीचों बीच से गाय को लाने थे तो हमें डर लग रहा था। रास्ते से मेरा एक भतीजा जा रहा था तो उसे साथ लेकर चले गए हम गाय को लाने के लिए। आते वक्त पानी में हमने कुछ मछलियों को देख के हमारे मन में लालच जगी। फिर हम लग गए जाल को ठीक करने में। लगभग बारिश में 1 घंटा भीगते हुए हमने जाल को ठीक किया। करते करते हमें एक चीज रियलाइज हुई कि लालच लोगों के लिए मुसीबत लाता है। फाइनली 1 घंटे की मेहनत के बाद हमने जाल को जाके बिठाया, वो भी भीग के। तो कुछ इसी तरह हमने अपनी बेकार जिंदगी की बेकार दिन और आपका कीमती 1 मिनट बर्बाद किया। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आई विल बी देयर इन द नेक्स्ट वीडियो।